अस्सलाम वालेकुम मारियो सोनियो तो मारियो प्यारियो। आज मैं अपनी किचन च बनानी पी हाँ मोठीनी दाल। मेरी मोठीनी दाल मैं मोठीनी दाल की उबाल के रख छोड़िया तो तको हमारी मोठीनी दाल उबली पई है। आज मैं इतनी सोहनी मोठीनी दाल बनानी पी हाँ। ए हमारे सारे स्पाइसिस, ए मेरे ग्रीन चिलीज, ग्रीन धनिया ते मोठीनी दाल ए गई विच। मोठीनी दाल रेडी होने वाली है। इंशाअल्लाह मोठीनी दाल रेडी हो जासी तकरीबन 15-20 मिनटों तक। तो नाल मैं बनासा तंदूरी रोटियां और वो भी बटर नाल चोपड़ियाँ। तो अगर खाना ने तो प्लीज़ आ ही जाओ। अगर नहीं तो सबकी रोटियां अच्छी लगन लगियाँ बटर, क्योंकि आजकल बटर आखने के ना चोपड़ो हेल्थ वास्ते ठीक नहीं। तो मैं नाल उबले भी चावल भी बनाएगी वो भी कोई नहीं कि मैं उबले चावल फटफट बनाए कि सब तुसा वास्ते। इंशाल्लाह आओ और मेरी मोठी की दाल ट्राई करो। रेडी है खाने के लिए, आ जाओ। माशाल्लाह हमारी मोठी की दाल तैयार है। बस हूँ मैं पा लिया पर साबुत जीरा मरोड़ी है। इस तरह कोई स्वाद ही और होना है, इस तरह तो स्वाद ही और है। और नाल गया ने गरम मसाला और ऊपर गया ग्रीन धनिया। माशाल्लाह ए तक करो हमारी दाल होगी ने तैयार। तो प्लीज़ मेरे कमेंट लिखे कि आज ये नवी डिश माड़ी की है जी तुसा की लगी।